आज बॉयलर फार्मिंग है इतने लंबे पैमाने पे और इतनी बड़े उस पे चल रही है कि छोटा मोटा किसान उसको कैचअप नहीं कर पा रहा। छोटा मोटा किसान उसको नहीं कर पा रहा, अगर करता भी है तो फिर प्रॉफिट गेन नहीं कर पा रहा। तो कलर ब्रीड की फार्मिंग एक ऐसी फार्मिंग है कि जिसमें वो 500 बच्चे पाल के या एक छोटा सा 1000 बच्चों का सेटअप बना के वो कम से कम प्रॉफिट तो गेन कर ही लेगा। अगर वो 1 किलो का बेचता है तो उसको प्रॉफिट आएगा, थोड़ा बहुत कम आएगा। उसके बाद अगर वो 1.5 किलो का कर लेता है तो ज़्यादा प्रॉफिट आएगा। उसके बाद अगर उसे रेट नहीं मिल रहा है, मुर्गियाँ हैं उसके पास, तो मुर्गियों का अंडा लेने लगे, अंडा बेचे तो प्रॉफिट आएगा। मतलब कुल मिला के ये है कि मार्केट का रेट के हिसाब से उसको नहीं बेचना है। जब उसको प्रॉफिट लगे, जब वो प्लस में चले, जब वो बेच सकता है, उस पर कोई वर्डन नहीं है।